ओ माय गॉड, ये क्या हुआ? इसकी तो मुंडी कबाड़ दिया तुम दोनों रे। आय, ये देखो, ये क्या हो गया? मेरे को दूसरा गुड्डी चाहिए। दूसरा चाहिए? ये तो वही लड़की है जो उस दिन मैंने दिलवाया था तेरे को उस दिन ना, वही वाले है ना? ये बताओ, इसका तो मुंडी कबाड़ दिया इस डॉल को तूने। और ये तो सही है। तो ये था किसका? ये किसका था? मेरा था। किसका था बुची? तुम्हारा था? आय, तो तुमने तोड़ दिया? अब बताओ क्या होगा? और ये देखिए, यहाँ पर तो बहुत सारे वैसे खिलौने हैं। अब इसको दूसरा गुड़िया का, ये किसका है ये वाला? ये इसका है। अच्छा, ये इसका है। तो तू अपना ले लो। तो ये क्यों ले रही थी बताओ? इस डॉल का तो मुड़ी कबर गया भाई। और ये देखिए, ये बैग, वो माय गॉड। तो अब कहाँ से तेरे लिए डॉल लाऊं? हाँ, मैं कहती ये मेरा है, ये मुझे पापा ने दिलवाए थे, तो ये कह रही थी ना, नहीं ये मैं लूंगी। तो अब कहाँ डॉल मिल रहा है? वहां पर? अच्छा, हाँ, ओ माय गॉड, यहाँ पर डॉल मिल रहा है। यहाँ देखिए, वाह क्या बात है जी। यहाँ पर तो बहुत सारे खिलौने हैं भाई। वाह, ये देखिए, ये क्या है जी? ये तो है डायनासोर। वाह, ये देखिए, ये ट्रैक्टर के ऊपर हमला कर दिया है भाई। वो बच्चों, वो नो, ये क्या है? ये तो शेर है जी। वाह, ओ माय गॉड। और ये डायनासोर, ओ नो, ये देखिए ट्रैक्टर को कैसे हमला कर दिया है ट्रैक्टर के ऊपर। ओ माय गॉड, अब क्या होगा? और इधर देखिए, यहाँ तो एक एलिफेंट है। तो यहाँ पर तो सारे खिलौने पड़े हुए हैं जी भाई। और ये देखिए, ये बेच रहे हैं यहाँ पर। बेच रहे हो ना? हाँ। अच्छा, तो यहाँ पर नया नया गुड्डा गुड्डी बेच रहे हैं ये। तो कौन सा लेना है तेरे को? बता बता बता, जल्दी बता। ये मोटू। मोटू लेना है? जरा दिखाना मोटू को, कैसा है भाई मोटू तुम्हारा? दिखाओ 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 दिखाओ। और यहाँ पर देखिए, बहुत बढ़िया सा घर बना रखे हैं। और ये सब, बताओ कौन? ये वाला कितने का है भाई मोटू? 50। 50 का है? ओ माय गॉड, तो ये तो 50 का है। चलिए कोई बात नहीं, कुछ कम कर लोगे ना? हाँ। चलिए कुछ कम करके दे देना। तो यहाँ पर बैठा देते हैं एक मोटू को। यहाँ पर देखिए, इसने एक बेबी को देख लिया है कि यही लेंगे, तो यही दिलवा देंगे। ट्रॉली लेना है। क्या चीज़ लेना है? ट्रॉली। अच्छा, जाओ ले लो। देखिए, ये दोबारा फिर खिलौना लेने चली गई। वो तुमको लेना है? हाँ, तुम्हें लेना है? बोलो, मुँह से बोलो, लेना है? ओ, ये तो खिलौना तोड़ती रहती है। चल इधर आ जाओ, लेकर आ जाओ इधर। इधर इनके दुकान में क्यों घुस जाती है? वो देखिए, तो ये बास्केट के अंदर ये आ गया बेबी। वाओ नाइस। देखिए, ये क्या निकाल रखी है? वो माय गॉड, ये तो ऐसा खिलौना। मंकी चाहिए जो ड्रम बजाने वाला। मंकी है ड्रम बजाने वाला? कौन सा है भाई मंकी ड्रम बजाने वाला? अच्छा, ये वाला है। ले दिखाना, जरा दिखाना दिखाना दिखाना, कैसे ड्रम बजाता है। उसका चाबी कहाँ है? कहाँ है चाबी भाई उसका? उसका चाबी। दिखाओ उसको, ड्रम दिखाना जरा, चला कर दिखाना, देखे भाई कैसा ड्रम है ये वाला। ये रही चाबी। अच्छा, लगाओ। वाह वाह भाई, ये तो ड्रम बजा रहा है जी। ये देखिए, ये तो मंकी है, कितना बढ़िया ड्रम बजा रहा है। वाह, ये देखिए, क्या बात है जी। ये क्यूट सा मंकी है। तो ये भी लेना है? तो चलिए, इसको भी इसके बास्केट में रख देते हैं। इसको ये 2 खिलौने ले रखी है, और ये 2 खिलौने ये छोटी वाली ले रखी है।
ट्रेन भी चाहिए। अरे कितना खिलौना इसको दिलवाऊं। चलिए भी यहाँ पर रख लो। और ये देखते हैं एक यहाँ पे गुड़िया पड़ी है, वाह क्या बात है। और ये देखिए एक बाइक, देखिए कितना बेहतरीन बाइक है जी, वाह क्या बात है, नाइस। ये तो बहुत सुपर बाइक है भाई। कितने का है ये? 40 रुपये का है। चलो ये भी बढ़िया है, लेकिन ये अभी मुझे नहीं चाहिए। और दिखाते हैं। ओह नो, ओ माय गॉड, ये देखिए क्या है बच्चों, ये देखिए, वाह ये तो बहुत भयानक है जी, बहुत खतरनाक मुंडी है। वाह नो, वाह ये तो गजब लग रहा है भाई। बच्चों ये देखो, अभी इसको पहना कर दिखाते हैं। तन पहनो पहनो छोटी, पहनो इसको पहनो, दिखाते हैं कैसा है ये। तुम भी पहनोगी? क्या पहनोगी? वो ये तो बहुत खतरनाक लग रही है। ओ माय गॉड, ओ नो बच्चों, बहुत खतरनाक है ये। ओ क्या चीज? तुम भी पहनोगी? चलो इसे भी पहना दो, एक बार पहनाओ, देखते हैं कैसा लग रही है ये भी। ओ नो, ओ माय गॉड, ये देखिए कैसी लग रही है। ओ नो, इसके दांत देखिए बच्चों, इसके आँख देखिए बच्चों, ये तो बहुत खतरनाक लग रही है। वो माय गॉड, ये तो बहुत खतरनाक लग रही है। तो चलिए इसे लेना है। हाँ लेना है। ओ माय गॉड, कितने का ये दिए? ये 20 का। तो चलिए ये भी दे दीजिए, कोई बात नहीं। तो ये देखिए इतने सारे खिलौने पड़े हैं। वाह ये देखिए, ये घर के अंदर देखिए कैसे सजा कर रखे हैं। वाह ये तो है भाई एक राधा, ये देखिए राधा है, राधा। तो चलिए राधा को यहाँ पर खड़ी कर देते हैं। और देखिए इसके अंदर कौन सा है? घोड़ा है, और क्या खरगोश है, मोटू पतलू। और ये देखिए यहाँ पर तो दो गन पड़ी हुई है भाई। वाह क्या बात है जी, नाइस ये गन, वाह बहुत बढ़िया गन है जी। और ये एक देख लेते हैं कौन सा गन है। वाह ये भी बेहतरीन गन है। तो चलिए हमें तो गन अभी चाहिए नहीं। और इधर देखिए, वाह नाइस, क्या बात है जी, ये तो है देखिए रेसिंग बाइक, वाह क्या बात है। और यहाँ पर देखिए दो ट्रक लगे हुए जी, नहीं ये तो डंपर है। तो ये देखिए, वाह नाइस, क्या बात है। ये देखिए कितना छोटा सा स्कूटर, वाह क्या बात है बच्चों। ये देखिए इतना छोटा सा स्कूटर, वाह देखिए तो। ये झंडा लूंगी। झंडा? ये कौन सा झंडा है जी? वाह इसके ऊपर तो डायनासोर है। ओ माय गॉड, ये झंडा देखिए बच्चों। तो चलिए, और यहाँ पर देखिए क्या बात है, यहाँ पर तो एक पड़ा है एरोप्लेन, देखिए कितना मस्त एरोप्लेन, वाह क्या बात है जी। ये तो मज़ा ही आ गया देखकर दोस्तों, वाह क्या बात है। तो चलिए यहाँ पर दिखाए इतने सारे खिलौने। तब तक के लिए बाय, थैंक्स। ये जितना लेना है ले लो, जल्दी से फटाफट ले चलो। चलो इनको पैसे भी दे देते हैं और निकलते हैं यहाँ से। चलो छोटी तुम भी अपना ले लो जो भी लेना है, चलो लेकर, और बास्केट में चलो, इनको पैसे दे देते हैं। चलो बस चलो। कितना हो गया तुम्हारा भाई पैसा? ये गुड्डी ले ली। अच्छा गुड्डी 100 रुपये हुआ। तो चलो ये 100 रुपये तुम्हारे को मैं दे रहा हूँ। तब तक से ले चलो घर पे, चलो अपना ले जाओ। अब रोना मत, झगड़ना मत ना। चलो ठीक है।